वंदे मातरम। यदि आईएएस बनना है तो चट्टान की तरह अडिग बनिए। प्रत्येक विद्यार्थी जो आईएएस बनना चाहता है उसको आईएएस बनने के लिए चट्टान की तरह अडिग रहना पड़ेगा। जैसे चट्टान स्थिरता के साथ धैर्य धारण करते हुए वर्षों एक स्थान पर स्थिरता के साथ गुजार देता है, उसी प्रकार एक आईएएस के विद्यार्थी को स्थिरता के साथ तमाम असफलताओं को मिलने के बावजूद भी अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर रहना चाहिए। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो असफल रहे, असफलताएं आती गईं, लेकिन चट्टान की तरह अडिग रहकर स्थिरता के साथ वो आगे बढ़ते रहे और एक दिन अपने लक्ष्य को वो प्राप्त करके रहे। इसलिए अगर आपको आईएएस बनना है तो चट्टान की तरह अडिग रहना पड़ेगा। चट्टान की तरह आपको धैर्य भी धारण करना पड़ेगा। जैसे चट्टान के निर्माण में वर्षों लग जाते हैं और धैर्य धारण करते हुए चट्टान धरती के सीने पर वर्षों खड़ा रहता है, वैसे आईएएस की तैयारी करने वाले प्रत्येक विद्यार्थी को चट्टान की तरह धैर्य धारण करते हुए स्थिरता के साथ अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना है, क्योंकि धैर्य ही सिविल सेवा की परीक्षा में सबसे बड़ा अस्त्र है। यही वह अस्त्र है जिसके माध्यम से गरीब, कमजोर से कमजोर विद्यार्थी भी आईएएस की परीक्षा को पास कर लेता है। चट्टान की तरह धैर्य धारण करिए। यदि आपको आईएएस बनना है तो चट्टान की तरह आपको अवरोधों का सामना करना पड़ेगा। जैसे चट्टान धूप, ताप, शीत, वर्षा, बाढ़, तूफान, इन तमाम प्राकृतिक अवरोधों का, आपदाओं का सामना करते हुए अविचल, अडिग, अटल होकर निरंतर आगे की ओर बढ़ता रहता है, निरंतर धरती के सीने पे खड़ा रहता है, उसी प्रकार आईएएस की तैयारी करने वाले प्रत्येक विद्यार्थी को तमाम अवरोधों का सामना करते हुए चट्टान की तरह अडिग रहना पड़ेगा, अटल रहना पड़ेगा, खड़ा रहना पड़ेगा। तमाम असफलताएं आती जाएं, तमाम बाधाएं आती जाएं, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो मानसिक हो, चाहे वो पारिवारिक हो, ये बाधाएं हैं जो आपको प्रेरित करेंगी आगे बढ़ने के लिए। केवल बाधाएं आपको रोकने के लिए नहीं आती हैं। अगर आप देखिए चट्टान से बढ़कर अडिग रहने का और क्या एग्जाम्पल हो सकता है, आप इसको ऐसे ही देखें हैं कि तमाम प्रकार की प्राकृतिक अवरोध उसके समक्ष खड़ा है, लेकिन वो इनको नकारते हुए अपने लक्ष्य की ओर अडिग खड़ा है। और अगर बिखरना है तो चट्टान की तरह ही बिखरिए। आप देखिए कि चट्टान बिखरने के बाद भी समाज में सकारात्मक भाव पैदा करके जाता है। उसका अगर बिखराव होता है, टूटन होता है, तो उससे निर्माण का कार्य होता है, नवसृजन का कार्य होता है। भवन बनते हैं, सड़क बनते हैं, फैक्ट्रियां बनती हैं, महल बनते हैं। आपको भी असफलताओं के बाद नवसृजन का, नव निर्माण का भाव उसी तरह से रखना है जैसे चट्टान रखता है। चट्टान बिखराव के बाद भी नवसृजन कर जाता है, नव निर्माण कर जाता है। वैसे आपको भी तमाम असफलताओं के बाद, तमाम बिखरावों के बाद भी नवसृजन का सकारात्मक भाव अपने मन में रखना ही पड़ेगा और उसी के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा। जैसे चट्टान बिखराव के बाद भी नवसृजन का भाव, नव निर्माण का भाव अपने अंदर रखता है, वैसे आपको भी अपने अंदर असफलताओं के बाद भी नवसृजन, नव निर्माण का भाव रखना पड़ेगा। बाधाओं को दूर करते हुए अपने सफलता के मार्ग पर अग्रसर होना पड़ेगा और एक ना एक दिन आप सफल हो जाएंगे। याद रखिए, सिविल सेवा की परीक्षा एक कठिन यात्रा है, लेकिन चट्टान की तरह अडिग, अविचल, स्थिर और अटल रहते हुए यदि स्थिरता के साथ आप अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ेंगे, धैर्य के साथ अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ेंगे, तो एक ना एक दिन अपने लक्ष्य को प्राप्त करके ही रहेंगे। इसमें कोई भी संदेह नहीं है। इसलिए आईएएस बनना है तो सबसे पहले चट्टान की तरह अडिग बनिए।